ये देखो बच्चों, आज हमारे पास कितने प्यारे प्यारे खिलौने। ये देखो बच्चों, ये सब सारे एक लाइन से खड़े हैं बच्चों। ये देखो कितने प्यारे लग रहे हैं। वाह, ये तो काफ़ी प्यारे लग रहे हैं बच्चों। ये देखो बच्चों, सब लाइन से हैं। ये देखो कितनी सीधी लाइन लगाए हैं बच्चों। ये देखो कितने प्यारे लग रहे हैं। वाह, ये तो काफ़ी प्यारे हैं बच्चों। और इनके पीछे एक प्यारी सी हाथी है बच्चों। ये देखो, और एक यहाँ पर प्यारा सा पैरट है बच्चों। ये देखो कितने प्यारे लग रहे हैं बच्चों। और यहाँ पर ये देखो, इसके सर पर क्या है बच्चों। ये देखो प्यारे प्यारे तितली हैं बच्चों। और यहाँ पर इसके पीछे है प्यारा से बत्तख, और यहाँ एक प्यारा सा बेबी बच्चों। ये देखो कितना प्यारा बेबी है बच्चों। ये देखो सारे कितने प्यारे लग रहे हैं। ये देखो कितनी प्यारी लाइन लगाई हुई है बच्चों। ये देखो कितने प्यार से खड़े हैं बच्चों। ये देखो, वाह, ये कितने प्यारे लग रहे हैं बच्चों। ये देखो कितना प्यारा खिलौना है बच्चों। ये देखो, ये क्या है बच्चों। ये देखो नीले रंग का एक प्यारा सा गुड्डा बच्चों, और उसके बगल में प्यारा सा खरगोश, और उसके बगल में फिर प्यारा सा खरगोश बच्चों। और यहाँ पर देखो प्यारे प्यारे पक्षी बच्चों। ये देखो कितने प्यारे लग रहे हैं बच्चों। और ये देखो प्यारे प्यारे बर्ड बच्चों। ये देखो कितने प्यारे लग रहे हैं बच्चों। और यहाँ पर बर्ड की लाइन काफ़ी लंबी है बच्चों। ये देखो कितनी लंबी लाइन है। और यहाँ पर फिर से आ चुका है एक प्यारा सा खरगोश बच्चों, और एक और खरगोश बच्चों। और यहाँ पर क्या है, एक और फिश बच्चों। ये देखो कितने प्यारे प्यारे खिलौने यहाँ पर, और खरगोश, और यहाँ पर एक और बेबी। ये क्या, ये तो प्यारी सी पेंगुइन बच्चों। और यहाँ पर दो प्यारे प्यारे बत्तख बच्चों। और यहाँ पर आ चुका है प्यारे प्यारे खरगोश। ये देखो बच्चों कितने प्यारे लग रहे हैं। ये देखो कितना प्यारा लग रहा है बच्चों। ये देखो इनकी लाइन कितनी प्यारी है बच्चों। ये देखो कितने प्यारे लग रहे हैं बच्चों। वाह, ये तो काफ़ी प्यारी लाइन लगाई हुई है बच्चों। ये देखो कितने प्यारे लग रहे हैं बच्चों। ये देखो कितनी प्यारी लाइन लगाई हुई है। वाह, ये तो काफ़ी प्यारी लाइन है बच्चों। ये देखो कितनी प्यारी लाइन लगाई हुई है बच्चों। और इनके पीछे ये क्या है, ये तो हाथी दादा है बच्चों। ये देखो कितने प्यारे लग रहे हैं बच्चों। ये देखो हाथी दादा कितने प्यारे लग रहे हैं बच्चों। और यहाँ पर एक प्यारा सा पैरट बच्चों। ये देखो कितना प्यारा लग रहा है बच्चों। और यहाँ पर एक प्यारा सा गुड्डा बच्चों। ये देखो कितना प्यारा लग रहा है बच्चों। ये देखो यहाँ पर कितना प्यारा बेबी बच्चों। ये देखो कितना प्यारा लग रहा है बच्चों। और यहाँ पर देखो प्यारी प्यारी जिराफ बच्चों। ये देखो, और यहाँ पर प्यारी प्यारी पक्षियाँ बच्चों। और यहाँ पर प्यारे से खरगोश। और ये क्या बच्चों, ये क्या है पीछे बच्चों। ये देखो बच्चों कितनी प्यारी गाड़ी है बच्चों। ये देखो कितनी प्यारी लग रही है। और यहाँ पर एक पुलिस वाला खड़ा है बच्चों। ये देखो कितना प्यारा लग रहा है बच्चों। ये देखो यहाँ पर कितना प्यारा पुलिस वाला खड़ा है बच्चों। और इसके पीछे देखो बच्चों कितनी प्यारी प्यारी गाड़ियाँ हैं बच्चों। ये देखो बच्चों, यहाँ पर एक डॉल है बच्चों। ये देखो कितनी प्यारी लग रही है। वाह, ये तो काफ़ी प्यारी है बच्चों। ये देखो बच्चों, इनकी लाइन कितनी प्यारी है बच्चों। ये देखो कितनी प्यारी लाइन लगाई हुई है बच्चों। ये काफ़ी प्यारी लाइन लगाई हुई है बच्चों। ये देखो कितनी प्यारी लाइन लगाई हुई है। वाह, ये तो काफ़ी प्यारी लाइन है इनकी बच्चों। कितनी अच्छी लाइन लगाई हुई है बच्चों। ये देखो, और यहाँ पर और खिलौनों की संख्या बढ़ रही है बच्चों। ये देखो यहाँ पर प्यारी प्यारी गाड़ियाँ भी आ चुकी हैं बच्चों। ये देखो, और आ चुके हैं यहाँ पर प्यारी प्यारी रोलर बच्चों। ये देखो प्यारा सा डंपर बच्चों। और यहाँ पर प्यारा सा पानी वाला टैंकर बच्चों। और यहाँ पर देखो बच्चों मिल्क वाली बोतल भी आ चुकी है बच्चों। ये देखो बच्चों कितने प्यारे प्यारे खिलौने लाइन लगाए हुए हैं बच्चों। ये देखो कितने प्यारे लग रहे हैं बच्चों। वाह, ये तो काफ़ी प्यारे हैं बच्चों। ये देखो बच्चों कितने प्यारे लग रहे हैं बच्चों। ये देखो बच्चों कितने प्यारे लग रहे हैं बच्चों। ये देखो बच्चों कितने प्यारे प्यारे खिलौने बच्चों। ये देखो कितने प्यारे लग रहे हैं, कितनी प्यारी लाइन लगाए हुए हैं बच्चों। ये देखो कितनी प्यारी लाइन लगाए हुए हैं बच्चों। ये देखो बच्चों इनकी लाइन कितनी प्यारी लग रही है बच्चों। ये देखो, ये दो लाइन में खड़े हैं बच्चों। ये देखो, वाह, ये तो काफ़ी प्यारे हैं बच्चों। ये देखो इनकी लाइन कितनी प्यारी है बच्चों। आज हम आपके लिए बहुत सारे खिलौने लेकर आए हैं बच्चों। ये देखो कितने प्यारे प्यारे खिलौने, कितने सारे खिलौने बच्चों। ये देखो, वाह, ये तो काफ़ी प्यारे हैं बच्चों। ये देखो कितने सारे खिलौने आज हैं बच्चों आपके लिए। ये देखो कितने प्यारे लग रहे हैं। चलो बच्चों हम इन खिलौनों को चलाकर भी देखेंगे बच्चों। ये देखो कितने प्यारे लग रहे हैं बच्चों।
ये देखो बच्चों खिलौने कितने प्यारे लग रहे हैं। चलो इसमें से कोई खिलौना हम चला कर देखेंगे बच्चों। ये देखो हम ले लिए हैं एक प्यारा सा एरोप्लेन बच्चों। ये देखो कितना प्यारा लग रहा है बच्चों। ये देखो चलो हम इसको चला कर देखते हैं। ये देखो इसका कितना बड़ा रनवे है बच्चों। ये देखो ये इनके पीछे से होकर जा रहा है बच्चों। ये देखो ये पीछे से होकर जा रहा है। और अब हम किसी और गाड़ी को चला कर देखेंगे बच्चों। ये देखो कितनी प्यारी गाड़ी है बच्चों। ये देखो अब हम इसको चला कर देख रहे हैं। ये देखो कितनी प्यारी लग रही है। और ये देखो यहाँ पर हाथी कितनी प्यारी लग रही है बच्चों। ये देखो यहाँ पर देखो ये क्या है बच्चों। ये देखो एक प्यारा सा छोटा सा बेबी बच्चों। ये देखो यहाँ पर आगे खड़ा है बच्चों। और यहाँ पर और भी बहुत सारे खिलौने हैं बच्चों। ये देखो बच्चों प्यारे प्यारे खिलौने वाली सीरीज में आपका स्वागत है बच्चों। ये देखो कितने प्यारे प्यारे खिलौने यहाँ पर हैं बच्चों। ये देखो बच्चों कितने प्यारे लग रहे हैं सारे खिलौने बच्चों। ये देखो वाह ये तो काफ़ी प्यारे हैं बच्चों। ये देखो बच्चों कितने प्यारे लग रहे हैं सारे खिलौने। ये देखो इनकी परछाई भी कितनी प्यारी लग रही है बच्चों। ये देखो खिलौनों की ये देखो इनके पीछे लग रहा है एक और खिलौने हैं बच्चों। ये देखो बच्चों कितने सारे खिलौने हैं आपके लिए। ये देखो बच्चों और ये क्या है। ये देखो प्यारी सी पैरट है बच्चों। और यहाँ पर है प्यारी सी हाथी बच्चों। और आगे दिखाते हैं क्या है। ये देखो यहाँ पर प्यारी प्यारी गाड़ियाँ बच्चों। ये देखो कितनी प्यारी प्यारी गाड़ियाँ हैं बच्चों। ये देखो वाह ये तो काफ़ी प्यारी लग रही हैं। और यहाँ पर देखो प्यारा सा एरोप्लेन बच्चों। ये देखो कितना प्यारा एरोप्लेन है बच्चों। ये देखो बच्चों कितना बड़ा एरोप्लेन है। ये देखो कितना बड़ा लग रहा है बच्चों। ये देखो कितना बड़ा एरोप्लेन। वाह ये तो काफ़ी बड़ा है बच्चों एरोप्लेन। और इसके आगे बच्चों ये देखो एक चूहा भी आ चुका है बच्चों। ये देखो चूहा कितना प्यारा लग रहा है बच्चों। ये देखो बच्चों ये देखो इसकी मूंछ कितनी प्यारी है बच्चों। वाह ये तो काफ़ी प्यारी लग रही है बच्चों। ये देखो बच्चों ये देखो हम इसको चला कर देखते हैं और देखते हैं आगे क्या है बच्चों। ये देखो बच्चों कितने प्यारे प्यारे खिलौने हैं बच्चों आपको यह वीडियो कैसा लगा। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। एक बार फिर से बच्चों हम आपको ये सारे खिलौने दिखाते हैं। उसके बाद ये वीडियो हम समाप्त करते हैं बच्चों। ये देखो बच्चों कितने प्यारे खिलौने हैं बच्चों। ये देखो वाह ये तो काफ़ी प्यारे खिलौने हैं बच्चों। ये देखो बच्चों कितने प्यारे खिलौने हैं बच्चों। ये देखो काफ़ी प्यारे खिलौने हैं बच्चों। ये देखो बच्चों काफ़ी प्यारे प्यारे खिलौने। ये देखो बच्चों चलो बच्चों वीडियो आपको यह कैसा लगा। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा बच्चों।